हरे कृष्णा। एक बार एक राजा था। उनको युद्ध अति प्रिय था। उसके साथ साथ वह मजबूत तलवार को अधिक पसंद करते थे, किंतु प्रजाओं का धर्म के अनुसार, नियम के अनुसार पालन करते थे। उनके जन्मदिन पर मंत्रियों ने उनको अनेक प्रकार की मजबूत तलवार उपहार के रूप में प्रदान की, किंतु एक मंत्री अन्य समस्त मंत्री के उपस्थिति में एक छोटा सा सुई को उपहार के रूप में दिया। समस्त मंत्री हंसने लगे। मंत्रियों ने राजा को पूछा, आप तलवार को पसंद करते हैं या सुई को पसंद करते हैं? तलवार से आप अन्य बलवान राजाओं को परास्त कर सकते हैं, राज्य का विस्तार कर सकते हैं, प्रजाओं का दमन कर सकते हैं, और तलवार की भय से ही चोर अपराधी भयभीत रहते हैं। तलवार के बल से आपका यश का विस्तार हो सकता है। इसलिए आप बताइए, आप तलवार को पसंद करते हैं या सुई को पसंद करते हैं? राजा ने मुस्कुराते हुए बोले, मुझे तलवार से अधिक सुई पसंद है। समस्त मंत्री आश्चर्यचकित हो गए। राजा ने कहा, तलवार से शरीर को काटा जाता है, लेकिन सुई से कटा हुआ शरीर को जोड़ा जाता है। तलवार काटता है और सुई जोड़ता है। तलवार ध्वंस करता है और सुई निर्माण करता है। स्वॉर्ड डिस्ट्रेस बट नीडल कंस्ट्रक्ट्स। तलवार जो है वो अहंकार का प्रतीक है, और जो सुई है वो विनम्रता का प्रतीक है। स्वॉर्ड रिप्रेजेंट्स ईगो, बट नीडल रिप्रेजेंट्स ह्यूमिलिटी। फॉल्स ईगो डिवाइड्स, बट ह्यूमिलिटी यूनाइट्स। फॉल्स ईगो गिव्स पेन, बट ह्यूमिलिटी gives pleasure. False ego creates fear, but humility creates love. False ego criticizes, but humility compromises. False ego creates agitation in our heart, but humility creates stabilization in our mind. False ego hits, but humility heals. Therefore, by humility, we can establish humanity in human society. But by false ego, we can destroy humanity in human society. विहाय कामान इह सर्वान् पुंसं चरति निस्पृहः निर्मम निरहंकारः स शांतिम अधिगच्छति. Who is free from all enjoying mentality and always try to give enjoyment to Lord Krishna. Who is free from all personal desire and always try to fulfill the desire of Krishna. Who is free from false proprietorship and pride. That person alone can attain peace. Therefore, false ego is the mother of all destruction, and humility is the mother of all construction and mother of peace. Hare Krishna.